सो गाइस हम यहाँ पहुँच गए, हमने यहाँ बाइक पार्क करी थी अभी। तो अभी यहाँ से पैदल का ट्रैक है, अगर किसी को नहीं मिले तो यहाँ पे चुन्नी लगी होगी, तो यहाँ से उसके बाद चढ़ जाना। तो ये ऐसे उसके बाद चढ़ते रहेंगे। ये पता नहीं क्या रुमाल सा बांध के आया ऊपर सर पे, इसके बाल ज्यादा खराब हो रहे हैं आज। अरे नहीं यार, आस्था ज्यादा है भाई। हम तो कोमल से नजरें लेके आई जब अपने मैच को देखने। व्यू देख सकते हो गाइस जंगल में। मंगल कहाँ? अभी होगा थोड़ी देर में। गाइस सिर्फ तुम्हारे लिए एक महंगा फोन लिया हमने, और क्या, वरना औकात में तो नोकिया औकात में 3210 नहीं है। भी था। औकात में तो नोकिया 3210 भी नहीं था। S24 ले आए, किसी से मांगा हुआ है फिर भी बताएंगे नहीं। 3510 भी नहीं है, 3210 तो बहुत छोटी बात है। गाइस EMI पे करनी है तो EMI लाइक पे करें, करनी है। सब्सक्राइब करें। सही बात है। उतना ठोक के सब्सक्राइब करें। सो गाइस अभी हम यहाँ मंदिर आ गए हैं, यहाँ पे थोड़ा सा ट्रैक करके। तो ये है अपना दुर्गा मंदिर, तो आप यहाँ पे आ सकते हो, बड़ा अच्छा बना हुआ है। तो यहाँ से आप दर्शन कर लीजिए। क्या नहीं। पंगे मत लो, बता रहा हूँ। सुबह ये है अंबाजी का मंदिर, देख सकते हैं यहाँ पे। तो गए हैं यहाँ पे, हमने अभी अंबाजी के दर्शन किए हैं। मेरे साथ मेरे दो फ्रेंड्स अभी यहाँ पे आए हैं, एक बाहर है अभी, वो आ नहीं रहा अंदर, उसका ऊपर थोड़ा सा है अभी। तो आप देख सकते हैं ये अंबाजी का मंदिर है जो। आप यहाँ से अब हम यहाँ से चलेंगे आगे। आप दर्शन कर लीजिए आप भी यहाँ पे। आप गाइस अगर कोई जाना चाहते हैं यहाँ पे ज़रूर आना, बड़ा अच्छी लोकेशन है ये, मंदिर अच्छे बना हुआ है यहाँ पे। व्यू भी यहाँ पे बहुत अच्छा है, आप आ सकते हो यहाँ पे। सो गाइस अभी इसके बाद हम आगे जाएंगे, आगे का ट्रैक है जो हमारा पंचमुंडिया का। सो अभी हम शूज़ वगैरह डाल लें, फिर आपको मिलते हैं। सो गाइस यहाँ से ये अपना यहाँ से रास्ता मिलेगा, आप यहाँ से ऊपर जा सकते हो। बिगड़ने के लिए बैठे हुए थे। बिगड़ने के लिए नहीं बैठे हो, दिमाग खराब हो जाता है आपके। तो कहाँ है भाई, ये तो बांध रखा है। तुम्हें वहाँ चलते है ना, तभी दिमाग खराब हो रहा है भाई। मेरा क्या दिमाग खराब हो गया? सुबह में साथ घूम रहा है अरे तो बांध रखा सारा। क्या? अबे फेंसिंग लगा दी। अभी तो गुनाह भी नहीं किया। वो करता यहाँ से ही है। अभी हमने तो सोचा था। अरे ये तो नहीं है नीचे से कहीं। अब बैठे 2 मिनट बैठे यार। ये रहा ये रहा ये रहा। नीचे से जा रहा है गेट है। बात सुनो प्रभा, 2 मिनट बैठे, पहले रेस्ट कर लो। वो तो बैठ जा, रेस्ट कर लो। तो बैठेगा ना ज्यादा मजा आएगा। थके हो गए, 2 मिनट बैठे, पहले रेस्ट कर लो। आजा आजा। उछल कूद मत करना बस। चलो यहाँ से उतरते नीचे यार। आओ स्लाइडिंग मारते हैं यार। स्लाइड ही बजेगी और कुछ नहीं होगा। बच जाएगी। बच जाएगी ये राहुल। देख, जिस हिसाब से घास हो रही है ना। तू अपने फोन से बाल ले। दे तेरी वीडियो बनाते दे। लोड दिया भाई, रहने दे। बनानी है ऐसे। पता चला कि आए तो पैर में लेकर का 4 का 2 बजे। ये देखो गाइस, हरकत है यहाँ पे। साथ में घास लेते हुए आ रहे हैं।
ये कहा वो एक पीछे से हो रहा है। स्पाइडरमैन सिक्का आया कहाँ पे स्लिप कर रहा है। सो गाइस आप देख सकते हैं ये अपना मंदिर था। ये मंदिर से आप यहाँ से आइए हाँ जी। और ये यहाँ पे गेट लगा हुआ है। आप ये गेट से जा सकते हैं। यहाँ से ये गेट से आपको सीधा ऊपर जाना है। कैमरामैन है, कहाँ से ले गया हम इसको? सो गाइस अभी हम यहाँ से थोड़ी सी फोटो वगैरह आपने खींची थी, तो उसके बाद यहाँ से अब हम जा रहे हैं। पहले शिव ढाक आएगा ऊपर, तो शिव ढाक से फिर हम शायद अभी शिव ढाक के लिए तो ना रुकें, उससे पहले जाएंगे हम पंचमुंडिया, ऊपर ही चले जाएंगे। आते हुए शिव ढाक दर्शन कर लेंगे हम। लोकेशन अच्छी है, आप आ सकते हो। सो गाइस ऐसा नहीं है कि सीधा रास्ता, पर थोड़ी सी चढ़ाई है यहाँ पे। ये रास्ता आपको सीधा शिव ढाक ले जाएगा। सो गाइस तो सो गाइस ये अपना शिव ढाक है, बट आते हुए यहाँ दर्शन करेंगे। अब यहाँ से आप ऊपर देख सकते हैं, वो अपना झंडा दिख रहा होगा। अभी हमें वहाँ तक जाना है। वी हैव टू ट्रेल। ये रहा, ये अपना पंचमुंडिया करके आपको दिख भी रहा होगा वहाँ शिवलिंग छोटा सा। अभी वहाँ से फिर वापस से हम यहाँ दर्शन कर लेंगे। अभी यहाँ से ये अपना जो ये लोकेशन है आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो मंदिर का यहाँ पे, यहाँ से आप दो रास्ते, एक ये वाला है और एक ये वाला। आपको इस रास्ते से जाना ऊपर। वो देखो देख चढ़ गया वो। अरे भाई गोरीला है वो, गोरीला बंदर है वो, कहीं भी चढ़ जाता है। सो गाइस इतनी लंबी ट्रैक करने के बाद आखिरकार हम यहाँ पहुँच गए हैं। सारे बहुत थक चुके हैं। अब ये आपको झंडा दिख रहा होगा। ये हम अपनी मंजिल पे आ गए हैं अब आखिरकार। और लकड़ी क्यों नहीं दी है? गंदा नहीं, अदरवाइज तुम्हें सारे को ले जाएंगे। सो गाइस शायद से हमारा फर्स्ट व्लॉग होगा जो यहाँ का होगा। अब पहले लोग आए तो हैं, मैंने इसे 3-4 व्लॉग देखे थे, तो उन्होंने यहाँ का डाला हुआ था। शिव ढाक तक आए थे वो, और नीचे मंदिर तक, वहाँ से वापस हो गए थे। बट यहाँ शायद जो व्लॉग है वो मैं ही हूँ जो पहले डालेगा यहाँ पे। आप देख सकते हैं। आ जाओ भाई आ जाओ। पैर में कुछ चला गया, जूतों के अंदर चुभ रहा है वो। अब जूतों में कुछ पड़ा हुआ चुभ रहा है, पता नहीं क्या जो भी है। तू आ चल ना तू। हाँ सांप बढ़ गया होगा। सो गाइस यहाँ से अभी हमारी वापसी हो रही है। अब हम यहाँ से वापस जा रहे हैं। अब देख सकते हैं। अब फर्स्ट एंड लास्ट टाइम अगर हमें कुछ हो जाता है, और यहाँ पे किसी को हमारा फोन मिले, कृपया करके हमारा फोन घर पे पहुंचा दीजिए। कृपया करके हमारी लाश को घर पहुंचा देना, और हमारे फोन को तो स्पेशल घर पहुंचा देना। EMI अभी भी देनी है पड़ेगी। EMI अभी भी देनी है हमने। बहन को फाइनेंसर हमारी बहन थी, उसको हमें EMI देनी है। गाइस दबा के लाइक करें, दबा के लाइक करो गाइस, शेयर करो, कमेंट करो। पे का नंबर हम आपको दे ही रहे हैं। गूगल पे का नंबर मेरा है 8195971012। अगर इस पर ना करना तो दूसरा गूगल पे भी नंबर है। उस पे तो कभी भी नहीं करना, वो तो पकौड़ी का नंबर है। इस पे फोन ना करें।
इसको कांटेक्ट कीजिए। सो गाइस हम यहाँ से अभी नीचे तो उतर रहे हैं। जितना ऊपर जाना मुश्किल था नहीं उतने नीचे जाना थोड़ा आसान लग रहा है, पर आसान नहीं है। पैर स्लिप कर रहे हैं गाइस। जो भी अगर आ रहा है यहाँ पे थोड़ा ध्यान से आना। यहाँ पे जो साइड में पौधे पौधे उसमें भी कांटे कूटे से लगे हुए हैं। तो गाइस जो भी आ रहा है अपनी सेफ्टी ध्यान से रखना, आना अपना यहाँ पे। लगता है कोई अपने उधर दिखा देगा। चलो चलो। लगता है वो भैंस का घूस काट रहा है, वो गाय अभी खड़ी है उधर। जैसे मैं आया हूँ वैसे आ जाओ। कौन सी फसल खराब कर दी तेरी? सो गाइस अगर अब हम दोबारा आना होगा, हमें रास्ता याद हो गया, अब हम आराम से आ सकते हैं। गाइस आप हमें हमारे अकाउंट में 5,000 रुपए भेज देना। हम लोग रास्ता बता देंगे। हम लोग आपको स्पेशली खुद असिस्ट करने आएंगे। हाँ ये भी बात सही है। भाई आपका नाम क्या है? आपका नाम क्या है? वो देखो सर, दाविश भाई अपने गौ डांस भी माता। दिखाएंगे। अक्षय तो कुछ ज्यादा ही अच्छा दिखाएगा। भाई ऐसे बड़ी ना भाई। चल भाई। सो गाइस हम यहाँ वापस आ चुके हैं मंदिर के लिए। अब हम यहाँ पे दर्शन करके आते हैं, आपको दिखाते हैं यहाँ पे ना। उतरते हैं नहीं पता लगता भाई। आजो जूते जाते तार दो यहीं पे। तो गाइस एक छोटा सा मंदिर यहाँ बन रखा है, आप यहाँ दर्शन कर सकते हो। ये जैसे ही आप यहाँ से एंटर से यहाँ पे आओगे नीचे, ये साथ में ही है। उसके बाद यहाँ पे सीढ़ियाँ जा रही हैं, टोटल ये 50 सीढ़ियाँ थी ये। आजा। सो ये हम यहाँ से अब नीचे जाते हुए सो आप देख सकते हैं हम जा रहे हैं यहाँ से। आ जाओ भाई आ जाओ जल्दी। कैसा लग रहा है भाई आके? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, मजा आ गया। मजा आ गया। आपको ऐसा लग रहा है कि वर्थ है यहाँ पे आना? बिल्कुल बिल्कुल वर्थ है। बिल्कुल बात है। ओके। बस मेरा जीपे नंबर ले लो, उसमें 500 रुपए का हाँ। अक्षय फिटके में आ गया। इधर नहीं, और ऊपर। अच्छा डबरू सी बन दी। उसमें तो दिखा रहे थे, बाकी तो नहीं। मार के देख लो। हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव। आ रही है ना? ये देखो गाइस, यहाँ पे डमरू की आवाज आ रही है आपको, आप सुन सकते हैं। हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव। आए, भोले बाबा की जय। बस वही खेलनी है। आजा पीछे। महादेव ये पकड़ो। हर महादेव। बेकार है। इधर आओ, इधर आ, इधर आ, गिरा। तो भाई साहब ये देख सकते हैं यहाँ पे शेषनाग जी भी हैं यहाँ पे, और ये नीचे अपना मंदिर है जो शिव जी का शिवलिंग जो यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ जल भी चढ़ा हुआ है, ये आप देख सकते हैं। ये अपने शेषनाग जी हैं, और यहाँ पे आपको डमरू की वो जो आवाज हमें अभी आपको दिखा रहा था पहले, वो आपको यहाँ से आ रही थी। ये देख सकते हैं आप, यहाँ से।
जय हो भोले बाबा की। हर हर महादेव। सो गाइस हम ये ऊपर आ चुके हैं यहाँ से। अच्छा हेलमेट नहीं ले गए ना। सो गाइस जो भी आ रहे हैं यहाँ पे अपने शूज उतार के नीचे जा सकते हो। भाई गाना नहीं गाना। गौ माता भी आ गई। गौ माता भी आ गई गाइस। शूज खराब हो गया। तो भाई अभी तो तेरे वहाँ लोकल डालने के लिए बचे हैं बस। अब इनको सिर्फ लोकल डाल दूँ। तो गाइस अगर कोई नहीं आया आप यहाँ पे आ सकते हो। बहुत ही प्यारी लोकेशन है, ठीक है। शांति है यहाँ पे, एक तरह से पीस मिलेगा आपको यहाँ पे आके। बस पीस लाने के लिए पीस अपने घर से लेके आइए सैंडविच में डाल के, ताकि आपका पेट भरा रहेगा। अदरवाइज आप कर नहीं पाएंगे। घर से खाना खुना लेके आओ, मस्त पिकनिक बनाओ, भेलपूरी बनाओ। जो इसके अगली वाली तेरे को बता रहा हूँ ना, एक ट्रैक हो रहा है उधर ऊपर, पता क्या झरना है, छोटा सा, ज्यादा बड़ा नहीं है। और उधर लोगों ने ना टेंट लगा रखे हैं। मैं तो अभी हो गया हूँ, नाइट में रुकते हैं लोग वहाँ पे। चैल हो गया हूँ अभी। चैल की बात नहीं मैं कर रहा। गोवा से पहले चल गया था पिछले महीने। ये इतना है ना, इससे आगे ज्यादा से ज्यादा जहाँ से हम नीचे से ऊपर एंटर हुए ना, वहां से मान के चल अपना 16 किलोमीटर और आगे है। 15 से 16 बाइक पे जाएंगे पैदल? बाइक पे। वो तो ऊपर तक नहीं जाता वो भी। उसके लिए तो नीचे प्रॉपर बन रखी है पार्किंग। वहां से फिर ऊपर है वो अपना जाके। मजा तो आता है, अगर आप ग्रुप में हो ना तो कार में मजा आराम से गाना गाते हुए चलो, हंसी मजाक करते हुए चलो। ऐसा कुछ नहीं है भाई। अरे बाइक पे मजा आता है। तू लद्दाख लेंगे 2-4 बंदे हो ना, तू लद्दाख स्पीति जाएगा ना, फिर पता चलेगा। अरे वहाँ नहीं भाई, वहाँ तो तेरे को लोड अल्टो ही चलेगी। लद्दाख नहीं, वहाँ नहीं चले। क्या चलेगा? अल्टो चलेगा, ऑल्टो घंटा चलेगा पहाड़ों अल्टो। की बात है। तो वो कौन से वो है? भाई स्पीति तू ले भी ना जाइए गलती से वो। उन्हें स्पीति से ना, जहाँ तू उसको चढ़ाएगा उसने पीछे ही उल्टी हुई आनी है वापिस। पावर की बात होती है भाई, तो टायर एक ग्रिप सबसे इम्पोर्टेंट है यार। ग्रिप की बात नहीं है। तो भाई हम ऊपर से वापस आ गए अब थल्ले नीचे। 512 और आप देख सकते हैं यहाँ पे, अब यहाँ पे ये गेट। बाइक पे बैठते थकावट दूर। लिटरल गाइस यहाँ का व्यू जो है बहुत प्यारा है। ये इसका नाम है जो यहाँ माता का मंदिर है, महानगर कोटि शक्तिपीठ। वहाँ से अपनी बाइक लेके स्प्लेंडर खड़ी है उसके पास मेरी। उसका स्प्लेंडर देखे जावा ले आया। अरे उसको भी स्प्लेंडर चाहिए थी ना। क्यों? सो गाइस हम यहाँ वापस आ चुके हैं। हम यहाँ से हेलमेट हमने यहीं छोड़ दिए थे। अब हम अपने हेलमेट उठा के यहाँ से अब चलते हैं अपने बाइक के पास। तो आपको बाइक के पास पहुँच के मिलते हैं। सो गाइस हम पहुँच गए हैं अपनी बाइक के पास। बाइक हमारी ये खड़ी थी। हम ऊपर जाके दर्शन कर रहे हैं, शिवडाक भी जाए हैं और अपना पंच मुंडिया भी जाए हैं और माता रानी का मंदिर भी जाए हैं हम यहाँ पे। अब हम यहाँ से देखते कुछ खाने के लिए जाएंगे। पहले यहाँ से अब टफ कंपटीशन अभी हमें मिलेगा, यहाँ से वापस नीचे उतारना है। जो गाइस है कौन पहले तो जो मेरी ऑडियंस है। ओह माय गॉड, ओह माय गॉड। हमें लगा वुमेन्स भी है तुम्हारे पास। सो यहाँ पे और भी लोग आते हैं। देखो जिक्सर भी आ रखी है यहाँ पे।
और एक रॉयल इनफील्ड आ रखी है हंटर 350। हमें लगा कि तुम्हारे पास वो भी है। देखिए लोकेशन देखिए। तो गाइस अब हम व्लॉग को अभी यहीं एंड कर रहे हैं, तो उसके बाद सी या टाटा गुड बाय। हम आपको मिलेंगे अब नेक्स्ट व्लॉग में हमारे, और नया अच्छा सा व्लॉग होगा। यहाँ का व्लॉग यहीं एंड करते हैं। अब जिसको मेरा व्लॉग अच्छा लगे कमेंट लाइक और सब्सक्राइब करना चैनल को। ये जो हम इनको भी बाय बाय ओके गाइस, सारे बाय। और अब हम यहाँ से अब घर जा रहे हैं। सो हम आपको अब मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। ओके।